इस वक्त ठीक 4:30 बज रहे हैं और हमें पिरोकाल ब्लॉक उत्तराखंड के ग्राम कोठला से, जहाँ पर कि पिछले 30 घंटे से लगातार बारिश होती हुई, कड़ाके की ठंड जिसमें लोग घरों के अंदर छिपे हुए हैं, बाहर निकलने का कोई जरिया नहीं। इतनी ठंड में भला करे तो क्या करें, काम धाम सारे ठप हो चुके हैं। लगभग ऊंचाई वाले 2000 फीट से ऊपर ऊंचाई वाले क्षेत्रों में उत्तराखंड में बर्फबारी, और अभी भी लगातार बारिश का कहर लोगों को, जनजीवन को अस्त व्यस्त करता हो। अभी भी ज़बरदस्त बारिश होती हुई धीरे धीरे तापमान में गिरावट, 0 से नीचे जाने की संभावना। बड़े बुजुर्गों बच्चों से को खास हिदायत, कृपया गर्म कपड़ों का इस्तेमाल करें और गर्म चीज़ों का सेवन करें। अलाव का सहारा लें क्योंकि कुछ देर बाद हो सकता है कि हमारे दीवा डांडा में बर्फबारी होने की पूर्ण संभावना। यातायात फिलहाल संचालित। पहाड़ों में रुक करने वाले लोग कृपया सावधानीपूर्वक अपना पूरा सर्दियों का सामान साथ में लाएं, और गाड़ियों से आने वाले लोग अपनी अपनी गाड़ियों को पूरी तरह चेक करके और तेल की पूर्ण व्यवस्था करके पहाड़ों का रुख करें, और समय समय पर मौसम की जानकारी लेते रहें, जिससे कि रास्ते में किसी को कोई परेशानी ना हो। इस वक्त झमाझम बारिश और तापमान लगभग 0 की तरफ बढ़ता हुआ, जिससे कि बर्फबारी की आशंका बनी हुई है। इसलिए कृपया सचेत रहें और सावधान रहें। धन्यवाद।